ड्रीम डिटेल वर्ल्ड में आपका स्वागत है। और आज बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट वीडियो मैं शूट कर रहा हूं। और ये भी देखिए बहुत इम्पॉर्टेंट वीडियो है। बहुत भाई लोग जानते भी होंगे, बहुत लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन मैं इसको एकदम तरीके से बता देना चाहता हूं। वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होगी। देखो, वीडियो में मैं एकदम क्लियर कट बात करता हूं। और ये है प्रॉब्लम, साउंड की प्रॉब्लम रिलेटेड है। और मैं बता देता हूं। देखो, इस बार कार्ड जो हमारे डीलर से बनने के लिए आते हैं, इस तरह से देखो कार्ड सभी की मेमोरी मैंने खोल दी है। ठीक है, देखो इसमें बहुत गलती आई है कार्ड में। इस सभी कार्ड में मैं बता रहा हूँ, पहले 5 कार्ड, 10 कार्ड, 15 कार्ड, 20 कार्ड और एक हमारे सीट पे बना दिया 21 कार्ड। और इसकी ये चिप भी मैं यहाँ पे निकाल देता हूँ। ये रही चिप। ठीक है जी, ये रही चिप। ठीक है, अब देखो मैंने मेमोरी भी यहाँ पर इसीलिए कॉपी करके रखा है। देख लो, ये मैंने इसी कार्ड का मेमोरी कॉपी करके GX अभी मैंने जस्ट कॉपी किया है 20/3/2026 अभी कॉपी करके इसमें रखा है नेशन के लिए ऐसी। और मैंने ये 25 पीस कॉपी करके रख लिया है। क्यों रखा है मैं बताता हूँ, अभी ध्यान से पहले सारा काम समझ लो। ठीक है, तो ये जितने नए भाई जुड़े हैं वो लोग इसका नंबर और एड्रेस नोट कर ले। ठीक है, तो आइए चलते हैं। अब दूसरा चीज़ देखिए, सबसे बड़ी बात क्या है, इन सभी कार्डों में साउंड की प्रॉब्लम है। सभी कार्ड चालू है और साउंड की प्रॉब्लम है। कार्ड को टेबल से साइड रख दूं ताकि मेरे पास जगह हो जाए और मैं थोड़ा इधर आपको दिखा सकूं। ठीक है, तो ये हम 20 कार्ड इधर रख दिए। अब आइए सीट पे। अब आप बोलेंगे देखिए साउंड की, साउंड पहले है, मैं दिखा देता हूँ। मैं स्ट्राइक की सुन आ जाए यूट्यूब पे, इसीलिए साउंड बंद करके रखा हूँ। हल्का सा आपको खोल के दिखा देता हूँ साउंड। देखिए ये पे, देखो, ठीक है, ये यूट्यूब पे स्ट्राइक आ जाएगा, इसलिए मैंने इस तरह लगा दिया। अब ये देखिए क्या है, मैं अब कार्ड की तरफ ले चलता हूँ। पहले ध्यान से, अगर जहाँ देखो थोड़ा सा ध्यान देना, कैमरा हमारा वैसा है, थोड़ा सा जूम करना पड़ेगा, तो मैं जूम करके भी दिखाऊंगा आपको। ठीक है, अभी कुछ दिख नहीं रहा होगा, धुंधला होगा। मैं थोड़ा आपको जूम करने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, ये देखिए, ये पता ही नहीं चल रहा था। ठीक है, तो अभी क्या है, आप इसमें ये देखिए, अब देखिए क्लियर हो गया, ये चीज़ हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आप लोग ये नोट कर लीजिए, मैं देखो बगल में इधर ऐसे ही रखा हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर ऊपर से दिखाऊंगा। यहाँ से दूसरी नंबर और चौथी नंबर, पिन नंबर यहाँ से काउंट करते 1, पिन नंबर 2 और पिन नंबर 4, इसकी लेफ़्ट ऑडियो और राइट ऑडियो होती है। मतलब प्री निकलता है, यहाँ से ऑडियो निकलती है और कहाँ जाता है, वो दोनों रेसिस्टेंस पे। ये रेसिस्टेंस की वैल्यू कितनी है, 750 ओम, 750 ओम। और यहाँ पे वोल्टेज कितनी रहनी चाहिए, 1.5। अगर ये 1.5 आ रही है, 1.5 आ रही है, तो यहाँ की मतलब इससे IC से ऑडियो निकल रही है। और आपको मैं बता दूं कि जब मैं देखो नेशनल कार्ड करता नहीं 2028 कर रहा था, तो मैं डीलर का आया था बनने के लिए, बोला भाई देख लो, तो मैंने उनसे एक चालू कार्ड मांगा। तो देखा सभी कार्ड में सॉफ्टवेयर मैंने लगाया, साउंड कार्ड तो ऑन हो गया, साउंड नहीं आया और बहुत सारे चल गए। तो मैंने एक कार्ड में, मैं उस दिन तो ध्यान दिया नहीं, मैं बोला चलो देख लेंगे साउंड का कोई इशू होगा। तो पहले इसकी साउंड की बनावट को मैं आपको समझा दूं कैसे कैसे होता है। तो जी यहाँ पर पहले पहुंच गया प्री। ठीक है, और ये पूरा देखो एम्पलीफायर सेक्शन है, दोनों PF को आगे यहाँ शॉर्ट कर देता है कंडेंसर के थ्रू। ये 1050 का कंडेंसर है, वैल्यू मेरी नापी हुई है। ठीक है, यहाँ से प्री निकलते हैं ये रेजिस्टेंस कंडेंसर करते हुए। यहाँ पर देखिए एक ट्रांजिस्टर लगाया हुआ HF लिखा रहता है और इसके यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगी रहती है। देखो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम करूँ तो थोड़ा बड़ा दिखना चाहिए आपको। हाँ, थोड़ा दिख रहा होगा भाई, थोड़ा एडजस्ट कर लेना देखने का, मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे देखो ये 12 वोल्ट सीधा आती है और यहाँ पे 5 वोल्ट आती है। मतलब इस ट्रांजिस्टर पे वोल्टेज आती है 5, 1 और 0.56। 1 वोल्ट यहाँ, 0.56 उधर और यहाँ पर 5 वोल्ट। अगर यहाँ पर आ रही है तो इसका मतलब एम्पलीफायर सेक्शन वर्क कर रहा है। ठीक है, और हम क्या करते हैं, अगर आपको अगर डाउट हो तो आप कुछ मत करें, आप यहाँ से ये दोनों रेसिस्टेंस को ओपन कर ले और डायरेक्ट, अगर आपके पास कोई
प्री एम्पलीफायर आपने कोई जुगाड़ बना रखा है तो आप सीधा यहाँ से ऑडियो टेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से ऑडियो हम क्या करते हैं, एक ऑडियो मॉड्यूल रखते हैं अपने पास, उसको सीधा 5 वोल्ट यहाँ से कनेक्शन दे देते हैं और यहाँ से दोनों इनपुट डाल देते हैं और यहाँ पे दे देते हैं, तो सीधा बन जाता है। तो पता चल जाता है IC सही है, 1.5 वोल्ट। अब सभी पे मैं देखा इस 20 कार्ड में, जितनी ये जो 20 कार्ड हैं इस सारे में यही प्रॉब्लम है, साउंड नहीं है। और मैंने एक दो चिप जब बदला, ये चिप भी चालू है, ये चिप भी चालू है, इस चिप में आपकी 1.5 वोल्ट की जगह मैंने फिर देखा सभी में आधी वोल्टेज आ रही है। और फिर मैं दोबारा सारे कार्ड को दोबारा एक बार लगा के चेक कर लिया तो देखा कि सभी में ही प्रॉब्लम है। अब मुझे वो सारे कार्डों में मैंने IC बदल दी, अब उसमें सिर्फ सॉफ्टवेयर डालना है और ये सारे कार्ड रिपेयर हो चुके हैं 21 के 21। ठीक है, तो ये छोटी सी वीडियो नेशनल कार्ड की थी साउंड के रिलेटेड। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इस कार्ड में कोई रैम नहीं होता है, यही रैम होता है, यही मेन होता है। तो इसलिए आप इसमें वैसे तो इस कार्ड से दूरी बना के रखें, लेकिन अगर आपके पास ये आता है तो इसका रिपेयरिंग जो करना है तो आप इस तरह से रिपेयरिंग करें। और देखिए इसमें ये रेजिस्टेंस वगैरह खाली मिसिंग देख लें, कुछ होता नहीं है। सीधा यहाँ पे वोल्टेज देखिए, डायरेक्ट देखिए, ये ट्रांजिस्टर जाता है, ट्रांजिस्टर जाएगा तो यहाँ पे वोल्टेज अनाप शनाप बनेगा। वोल्टेज मैंने बता दिए 5 वोल्ट, 1 वोल्ट और आधी वोल्ट होगी। ठीक है, तो इस तरह से नेशनल का आपको ये पता चल गया। ठीक है, अच्छा भाई, साउंड वाउंड कोई भी प्रॉब्लम रिलेटेड से मैं बार बार बोलता हूँ, इस कार्ड में भी बिना सॉफ्टवेयर ओके लगाए कार्ड को छेड़छाड़ नहीं करें। ठीक है, इसमें सिग्नल IC 5815 होती है GX 83.1 में। ठीक है भाई, तो मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग इसी तरह वीडियो में बने रहे और वीडियो में बताता हूँ, लोड करता हूँ।